आप इस बोतल को देखिए, इसमें से पानी कितना धीरे से गिर रहा है। आखिर ये क्यों इतना धीरे धीरे गिर रहा है? अगर आप ऐसे करके गिराएंगे तो ज्यादा सेकंड लग जाएगा, और वही आप इसको हिलाकर गिराएंगे तब यह उससे थोड़ा सा कम टाइम लेगा। और अगर इससे भी तेजी के साथ पूरे पानी को गिराना है तब आपको एक पाइप लेना है, उसके बाद उस बोतल में डाल देना है, उसके बाद गिराएंगे तब यह कुछ ही सेकंड में पूरा पानी गिर जाएगा। ये इसीलिए क्योंकि पाइप के द्वारा हवा का दबाव पड़ रहा है। ऐसे ही जानकारी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले।